हेलो एवरीवन। आज हम अपने कोर्स का कोडिंग असाइनमेंट 79 सॉल्व करने वाले हैं। चलिए देखते हैं व्हाट द प्रॉब्लम स्टेटमेंट सेज। प्रॉब्लम का नाम है पीटर एंड कॉम्बिनेशन लॉक। पीटर हैज जस्ट bought a new car. He is just arrived at the most known Petersburg petrol station to refuel it suddenly when he discovered that petrol tank is secured the combination lock. Right? एक combination lock से secure है. So the log has a scale of 360 degree and the pointer which is initially at zero. So pointer initially zero पे है. So Peter called the car dealer who instructed him to rotate the clock n times. So the ith rotation ith rotation में ai degree rotate करेगा either clockwise or anti-clockwise. And after n rotation, the pointer should go again to zero. So this confused Peter a little bit. So he is not sure which rotation should be done clockwise and which should be anti-clockwise. So there are many ways of rotating the log. सी देखो इस क्वेश्चन में ये जो पेट्रोल स्टेशन एंड ऑल सब बोला है वो सब बकवास है. मेन क्वेश्चन ये नीचे से शुरू होता है. लेट मी एक्सप्लेन यू द क्वेश्चन. सी जस्ट वेट. सी क्वेश्चन में बोला है कि एक क्लॉक है, राइट, जीरो से शुरू होता है एंड वो एन टाइम्स रोटेट किया गया है. अब ith टाइम में ना ai डिग्री रोटेट हुआ है, ai डिग्री रोटेट हुआ है. बट एक मेन चीज ये है कि पीटर को पता नहीं कि वो क्लॉकवाइज रोटेट हुआ है कि एंटी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज. राइट. सो पीटर को जानना है कि अगर लेट सपोज मेरे पास एन एन रोटेशंस मैं कर सकता हूँ. लेट सपोज एन इज 5. सो 1 2 3 4 5. इसे क्लॉकवाइज, इसे एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, ऐसे. ठीक है. आफ्टर रोटेटिंग एनी एनी डिग्री एट एनी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, क्या हम उस पॉइंटर को वापस 0 डिग्री पे ला सकते हैं? अगर ला सकते हैं तो यस, एल्स नो. पहले एग्जांपल में क्या किया है कि ये लेट सपोज क्लॉक है. जीरो पे इनिशियली. सो फर्स्ट बार में 10 पे ले आए, सेकेंड बार में 20 पे लगाए, देन +10 + 20, अभी 30 डिग्री पे है, राइट. देन मैं थर्ड थर्ड रोटेशन में ना मैं -30 डिग्री पर, मीन्स वो 0 डिग्री पे आ गया. ये ला सकते हैं तो आंसर यस. अब सेकेंड आउटपुट है 10 10 10. सो इसमें हम देख सकते हैं कि कोई भी ऐसा कॉम्बिनेशन नहीं है कि एंड क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का कि वो वापस 0 डिग्री पे आ पाए, राइट. इसमें नो है. दैट इज राइट. एंड थर्ड कॉम्बिनेशन क्या है? 120 डिग्री, 120 डिग्री एंड 120 डिग्री. इसमें हम देख सकते हैं कि पहला अगर हम 120 डिग्री क्लॉक करें, ये 0 से 120 डिग्री में आ जाएगा. दूसरा अगर 120 डिग्री फिर से क्लॉक करे, ये आ जाएगा 240. देन तीसरा अगर 120 डिग्री फिर से क्लॉक करे, ये आ जाएगा 360. 360 डिग्री, 360 डिग्री की मतलब 0 डिग्री. 0 डिग्री एंड 360 डिग्री सेम है, सेम पॉइंटर है. लेट मी शो यू. सी 350 के बाद आ रहा है 360. हम बता सकते हैं कि 0 डिग्री हम आ सकते हैं, 0 और 360 सेम. सो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? क्वेश्चन समझ आ गया कि हमें एक बार मैं फिर से बता देता हूँ कि हमें एक एन इंटीजर है, एन रोटेशन कर दिया गया है. ith रोटेशन क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, राइट.
ith रोटेशन क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज कर सकते हैं। सो हमें ऐसा सबसेट ढूंढना है कि मीन्स लेट से हम पाँच पाँच कर रहे हैं, तो हमें लेट सपोज पाँच डिग्रीज है, सो हमें इसे क्लॉकवाइज घुमाना है, इसे एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, ऐसा कोई भी कॉम्बिनेशन से हमें चेक करना है कि ये पॉसिबल है कि नहीं। तो हम कैसे करेंगे, लेट सपोज मैं n इज इक्वल टू 4 के लिए कर रहा हूँ। सो चलो माइक्रोसॉफ्ट एडवर्ड में आते हैं। सी, एक बार मैं कंस्ट्रेंट पे गौर करवाऊंगा। हमारे कंस्ट्रेंट यहाँ आप देख सकते हैं, कंस्ट्रेंट है 15, एन मेरा है 15। सो जब भी 15 है, 15 मतलब 2 टू द पावर 15 मतलब सम वो था 17,000 के आसपास है कुछ, राइट? कुछ ऐसा ही है। सो ये 10 टू द पावर 5 की कम ही है, 2 टू द पावर 15, राइट? सो अब यहाँ, सो 50 n इज इक्वल टू 15 के लिए अगर n मैक्स टू मैक्स 15 जा सकता है, तो क्या मैं ब्रूट फोर्स नहीं लगा सकता एकदम? फॉर लेट सपोज मैं 4 के लिए दिखा रहा हूँ। 4 के लिए मेरे पास टेक नॉन टेक, टेक लेट लेट सपोज मैं टेक को, लेट सपोज अगर मैं 4 4 के कितने कितने बाइनरी होंगे, मीन्स 4 को अगर 2 टू द पावर 4 लिखे तो 2 टू द पावर 4 के कितने कितने बाइनरी होंगे? 0 टू 16, 0 टू 15 समझिए। सो 0 टू 15 में लेट सपोज लेट टेक एनी नंबर दैट इज 10, तो 10 को मैं कैसे लिख सकता हूँ? 1010। सो लेट सपोज अगर अगर 1 है, अगर 1 है तो क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है, अगर 0 है तो एंटी क्लॉकवाइज। सो मेरे पास 0 और 1 के, अगर मैं 0 टू 15 तक ट्रेवर्स करूँ, तो मुझे 0 और 1 के हर एक पॉसिबल हर एक पॉसिबल ये मिल जाए, कॉम्बिनेशंस मिल जाएंगे, जिससे मैं जिससे मैं चेक कर सकता हूँ कि वो मीन्स 0 डिग्री या 360 डिग्री पे जाके रुक रहा है कि नहीं पॉइंट है। लेट टेक लेट टेक एग्जांपल ऑफ फर्स्ट एग्जांपल, अगर मैं फर्स्ट को समझाऊँ, 3। लेट टेक एग्जांपल विथ 3। तो मैंने आपको यहाँ पे बोला कि अगर 1 है तो क्लॉकवाइज, अगर 0 है तो एंटी क्लॉकवाइज। सो 3 के लिए मुझे क्या क्या पॉसिबिलिटी आएंगे? 0 0 0 0 0 1 0 1 0 0 1 1 0, जस्ट वेट अ सेकेंड, सॉरी, 1 0 0 1 0 1 1 1 1 0 1 1 1, राइट? एंड नाउ 1 0 0 3, 2 टू द पावर 3, सो 0 से 7 तक, राइट? 0 एंड 7। सो क्या था? 10 20 30। लेट सपोज 10 इज 0, जीरो बिट, 20 इज फर्स्ट बिट एंड 30 इज सेकेंड बिट। सो मुझे इसे 0 डिग्री पे लाने के लिए क्या क्या चाहिए? 0 और फर्स्ट बिट सेट होना चाहिए, बाकी सब अनसेट, बाकी सेकेंड बिट अनसेट। 0 एंड फर्स्ट सेट अनसेट। सो अगर मैं हर पॉसिबिलिटी को चेक करूं 0 से 7 तक, हर हर उस नंबर के बाइनरी पे जाके चेक करूं, तो क्या मुझे दिख नहीं रहा है कि जो 0 1 1 है, अगर 0 1 1 को मैं लूँ, दैट इज, सो ये क्लॉकवाइज रोटेट करेगा 10 डिग्री, देन फिर से क्लॉकवाइज रोटेट करेगा 20 डिग्री, +10 +20, देन एज 0 है तो मेरा 30 है, वो एंटी क्लॉकवाइज करेगा, सो -30। सो वापस वो जाके 0 डिग्री पे रुक जाएगा, राइट? सो इस क्वेश्चन में एज मेरा कंस्ट्रेंट, जस्ट वेट, एज मेरा कंस्ट्रेंट n इज इक्वल टू 15 है, मीन्स 2 टू द पावर 15 इज लेस देन 1 5 और 1 और 6। सो मैं इसमें रूट पूरा लगा सकता हूँ, मैं हर एक पॉसिबिलिटी, हर एक टाइप ऑफ सबसेट के लिए, 0 1 के पॉसिबिलिटी के लिए मैं लगा सकता हूँ, उसमें से कोई ना कोई अगर होगा, अगर पॉसिबल होगा तो किसी ना किसी 0 1 के कॉम्बिनेशन में हो जाएगा, दैट इज 0 0 को मैंने क्या बताया था, 0 को क्लॉकवाइज एंड 1 के एंटी क्लॉकवाइज। सो कोई ना कोई पॉसिबिलिटी में हो जाएगा, वरना अगर किसी भी पॉसिबिलिटी में नहीं हुआ, किसी भी 0 1 के कॉम्बिनेशन में नहीं हुआ, मतलब हम
हम उस क्लॉक को कोई कैसे भी रोटेट करे किसी भी डिग्री, उस स्पेसिफिक डिग्री में, एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज, तो हमें वो कभी भी वो पॉइंटर जीरो पे आके नहीं अटकेगा। राइट। तो बस यही था। हम चेक कैसे करेंगे? चेक, लेट सपोज मैं टू के लिए बता रहा हूँ। टू के लिए अगर n इक्वल टू है तो कितने पॉसिबिलिटी है? टू टू द पावर फोर, सॉरी, टू पावर टू इज जीरो, वन, टू, थ्री। जीरो को कैसे लिखेंगे? जीरो जीरो, जीरो वन, वन जीरो, वन वन। सो हम किसी भी ith नंबर पे जाके इस पे कैसे चेक करेंगे? हमें पता है कि हमारे पास दो ही n है, राइट? दैट इज हमारे पास n मेरा टू ही है। सो उस ith उस ith नंबर पे जाके, जस्ट वेट अ सेकंड, ith नंबर पे जाके अगर मैं उसका jth बिट चेक करूं, वेयर j is greater than, just wait a second, j is greater than equal to 0 to 15। अगर मैं अगर मैं ith नंबर पे जाके उसका jth बिट चेक करूं, अगर jth बिट अनसेट हुआ मीन्स जीरो है, मीन्स क्लॉकवाइज। अगर वो सेट हुआ मीन्स वन है, मीन्स एंटी क्लॉकवाइज। बस प्रॉब्लम यही था, इतना तक ही प्रॉब्लम था। और उसके हिसाब से अगर प्लस हो, अगर क्लॉकवाइज है तो मैं एक काउंटर वेरिएबल में ऐड करूंगा, डिग्री में ऐड करूंगा, दैट इज एरे ऑफ आई को। अगर अगर एंटी क्लॉकवाइज तो मैं काउंटर वेरिएबल को डिग्री माइनस करूंगा। राइट। और इन द एंड, अगर एंड में जाके, जस्ट वेट, अगर एंड में जाके काउंटर मॉड्यूलो 360 इज इक्वल टू जीरो हुआ तो एस, एल्स अगर किसी भी जीरो वन की कॉम्बिनेशन पे नहीं आया मेरा आंसर यस, तो मैं एंड में आके नो प्रिंट कर दूंगा। बस इतना ही था क्वेश्चन। सो लेट्स सी द कोड फॉर इट। सी मैंने जो बोला मैंने वही किया है। जस्ट वेट फॉर अ सेकंड। सी सी पहले मैंने एरे को इनपुट ले लिया। देन मैंने, अगर मेरा एन कुछ भी एन है, तो मैंने टू टू दावर एन पॉसिबिलिटीज, टू टू दावर एन जीरो वन के कॉम्बिनेशंस को चेक किया। एंड अगर किसी भी कॉम्बिनेशन से मेरा आंसर काउंट मॉड्यूलो 360 इज इक्वल टू जीरो आ जा रहा है, मीन्स मेरे पास ऐसा एक कॉम्बिनेशन है क्लॉक वाइज और एंटी क्लॉक वाइज का, कि मेरा वो पॉइंटर वापस जीरो पे जा सकता है, जीरो डिग्री। तो उस समय आंसर यस होगा। बट अगर किसी भी पॉसिबिलिटी से ये नहीं हो पा रहा है, मीन्स आई डोंट हैव एनी नंबर ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ जीरो एंड वन, दैट इज क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज, सच दैट मेरा वो पॉइंटर जीरो पे आके रुके। सो इसलिए नो। राइट। सो बस इस क्वेश्चन के लिए इतना ही। सो विल बी मीटिंग इन द नेक्स्ट क्वेश्चन टू सॉल्व सम मोर ट्रिकी क्वेश्चंस। थैंक यू एवरीवन।